स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा हिमाचल में टीबी मुक्त अभियान चलाया जा रहा है। अभियान में 16 नवंबर से शुरू होकर 30 नवंबर तक चलेगा। इस अभियान के तहत नूरपुर के सिविल अस्पताल में भी कफ कॉर्नर बनाए गए हैं। जिला कांगड़ा की तहसील नूरपुर क्षेत्र के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा हिमाचल में टीबी मुक्त अभियान चलाया जा रहा है। अभियान में 16 नवंबर से शुरू होकर 30 नवंबर तक चलेगा। इस अभियान के तहत नूरपुर के सिविल अस्पताल में भी कफ कॉर्नर बनाए गए हैं। टीबी मुक्त हिमाचल अभियान पखवाड़ा 2019 जो 16 से 30 नवंबर तक मनाया जा रहा है, जिसके अंडर हमने DMC सेंटर डेजिग्नेटेड किए हुए हैं और उसके लिए जो भी स्टाफ था वो इसका मेन उनके रोस्टर दे दिए गए हैं। इसका मेन मकसद एक्टिव केस फाइंडिंग था ट्यूबरकुलोसिस की, कि हमने हिमाचल को टीबी फ्री करना है बाय 2021। वो हमारा मेन टारगेट है स्टेट गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल का। तो उसके अंडर ही हम ये कि एक्टिव केस फाइंडिंग ACF जो उसके लिए हमने ACF कफ कॉर्नर वगैरह स्टेबल्स किए हुए हैं। हमारे हॉस्पिटल में 2 हैं सेंटर और उसके डिज़ायर्ड जो स्टाफ है उनके ऑर्डर्स कर दिए गए हैं। कल से हम पूरी तरह तैयार हैं। और इसके साथ जो हमारे CV नेट की टीम होगी उनके भी ऑर्डर हमने इशू कर दिए हुए हैं। और CV नेट और DMC जो माइक्रोस्कोपी सेंटर्स है उसके लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं। और IAC मटेरियल जो होता है, इंफॉर्मेशन जो हम देते हैं लोगों को, उसके लिए हमने सारी टीम तैयार की हुई है और घर घर जाके वो इसके बारे में पेशेंट्स को बताएंगे। सर, लोगों से अपील इस टीबी के बारे में। सर, टीबी की क्या, हम एक्टिव केस फाइंडिंग कर रहे हैं। हम तो घर घर जाएंगे, काउंसिल करेंगे, सैंपल्स उठाएंगे और प्रॉपर डायग्नोसिस करेंगे उसका। वो तो हम कर ही रहे हैं। जो 15 दिन जो अभी आ रहे हैं 16 से 30 तक। इसके लक्षण क्या है सर? सर इसमें जैसे 15 दिन से ज़्यादा बुखार हो, 15 दिन से ज़्यादा खांसी हो, भार कम होना हो, भूख कम लगना हो, और जैसे गांठें निकल जाते हैं गले में, गांठें वगैरह, इसकी निशानी होती है मेन।